गजब बेइज्जती है। ये फंस गया सीएम। अच्छा, हमको सिखा रिया है। ये कोई तरीका है भीख मांगने का? मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ। कैसा लगा मेरा मजाक? अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। प्यारी समझ गई। यही नहीं, अभी और सुनिए। चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू। ए उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। मुझे अमीर को नहीं रे, ये दो गरीबों को उठा ले। अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या? झूठ बोल रहा है। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। चुप, बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की? बंद करो हाथ जोड़ के, मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। मौत को छू के टक से वापस आ सकता हूँ। रोज आते हैं इस उम्मीद पे, आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तुमसे ना हो पाएगा। तेरी माँ की रात। अरे टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना। कभी कभी लगता है कि अपुन ही भगवान है। तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं। अरे मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। मेरे को भी हो रहा, देखिए। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। आई एम सॉरी बाबू। चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। नाइस। What? Bro, what are you talking about, man? समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, सोके सोके सोके। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, सोके सोके सोके। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? अरे कहना क्या चाहते हो? वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। अबे साले, तभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। भाई
मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट, हंस। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ, No, God, please, no, no, no. ये देना। ये देना, मैं तेरे वास्ते नाची रे। देना। मैं भी नाचा, मेरे को दो। क्या हेड़ा है? ये बाबूराव का स्टाइल है, तू ले। ए चुप है। Oh my God! Wow! 2 hours later. नहीं। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। लेकिन एक सेकंड। One hour later. अच्छा, देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ऐसे ही पोलियो की खुराक न लेने से पोलियो आपके बच्चे को पकड़ सकता है। चुप, बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की? बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। हम आपको चूतिया नहीं बना रहे हैं, आप चूतिया हैं। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। प्लीज, ये अच्छा नहीं, ये अच्छा नहीं। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अच्छा, रिमिक्स आइटम है ये। A few minutes later. अच्छा बात नहीं है।